कभी सोचा है कि दिल की धड़कन की वो जो जानी पहचानी आवाज है, लब डब, वो असल में आती कहाँ से है? ये शायद जिंदगी का सबसे फेमिलियर साउंड है, पर इसके पीछे का राज क्या है? तो आज हम इसी सवाल का जवाब ढूंढने वाले हैं। ये सिर्फ एक आवाज नहीं है, ये हमारे शरीर के सबसे जरूरी अंग की अपनी एक कहानी है। तो चलिए इस कहानी को जरा और करीब से समझते हैं। सबसे पहली बात तो ये समझनी होगी कि ये जो आवाजें हैं ना, ये कोई ऐसे ही नहीं हो रही। ये एक बहुत ही सधी हुई एक मैकेनिकल रिदम है। और कहते हैं ना, हर धड़कन कुछ कहती है। और जानते हैं, डॉक्टर्स के लिए तो ये आवाजें एक भाषा की तरह हैं। वो इन्हें S1 और S2 कहते हैं, और ये दिल की सेहत के बारे में बहुत कुछ बता देती हैं, बिना किसी चीरफाड़ के। तो ठीक है, अब सीधा गोता लगाते हैं दिल के इंजन रूम में और देखते हैं कि आखिर ये सब हो कैसे रहा है। अच्छा, तो दिल को ना एक 4 कमरों वाले घर की तरह इमेजिन कीजिए। इन कमरों के बीच में लगे हैं 4 बहुत जरूरी वन वे दरवाजे, जिन्हें वाल्व कहते हैं। इनका एक ही काम है, ये पक्का करना कि खून हमेशा सही दिशा में आगे की तरफ ही बहे, वापस ना लौटे। चलिए, अब उस पहली गहरी आवाज पर फोकस करते हैं, वो आवाज जिसे हम और आप लब कहते हैं। तो होता ये है कि जब दिल के नीचे वाले जो पावरफुल चेम्बर्स हैं, यानी वेंट्रिकल्स, वो जोर से सिकुड़ते हैं ताकि खून को शरीर में भेजा जा सके, ठीक उसी पल 2 दरवाजे मतलब वाल्व जोर से बंद हो जाते हैं। क्यों? ताकि खून वापस ऊपर न चला जाए। और इन्हीं दरवाजों के जोर से बंद होने की आवाज है लब। और लब के ठीक बाद आती है धड़कन की दूसरी आवाज, जो थोड़ी तेज और छोटी होती है, डब। अब ये तब होता है जब वो नीचे वाले चेंबर पंप करने के बाद रिलैक्स करते हैं। अब जो खून बाहर भेजा गया है, उसे वापस दिल में गिरने से रोकने के लिए 2 दूसरे दरवाजे तेजी से बंद होते हैं, और इसी तेज स्नैप की आवाज है डब। तो मतलब सीधा सा हिसाब है, लब एक गहरी लंबी आवाज जब दिल सिकुड़ता है, और डब एक तेज छोटी आवाज जब दिल रिलैक्स करता है। अलग दरवाजे, अलग एक्शन, और इसलिए अलग आवाज। सिंपल। चलो, ये लब डब की कहानी तो समझ आ गई, लेकिन तब क्या होता है जब इस जानी पहचानी धुन में कुछ नई अजीब सी आवाजें जुड़ जाती हैं? ये जो एक्स्ट्रा साउंड्स हैं, जैसे कि मर्मर, गैलप या क्लिक, ये डॉक्टरों के लिए किसी जासूसी कहानी के सुराग की तरह होते हैं। ये उन्हें बताते हैं कि दिल के अंदर खून का बहाव कैसा है, कहीं कोई गड़बड़ तो नहीं है। इनमें सबसे कॉमन है मरमर। इसे ऐसे समझ लीजिए जैसे एक शांत नदी में अचानक कुछ पत्थर आ जाएं और पानी की आवाज बदल जाए। ठीक वैसे ही जब खून दिल के